तुम्हें कोई याद कर रहा है, अरे बॉडी में पानी की कमी हो गई होगी, पानी पियो पानी। अक्सर हिचकी आने पर ये सब बातें आपने लोगों को करते देखा और सुना ही होगा, लेकिन क्या यही सही वजह है हिचकी आने की? तो इस वीडियो के साथ ही हिचकी आने से रिलेटेड बहुत सारे सवालों के जवाब मिलने वाले हैं। सो लेट्स जंप इनटू द टॉपिक। हिचकी यानी हिकअप से रिलेटेड 3 सवाल। पहला, हिचकी क्यों आती है? दूसरा, लंबे समय तक लगातार हिचकी क्यों आती है? तीसरा, हिचकी से छुटकारा कैसे पाएं? अगर बात करें पहले सवाल की, हिचकी क्यों आती है, तो अकॉर्डिंग टू मेडिकल साइंस हिचकी आने के पीछे कई वजह हो सकती हैं, लेकिन मेजर है डायाफ्राम। मनुष्य की छाती और पेट के बीच डायाफ्राम नामक मशीन यानी मांसपेशी होती है, जिसका मुख्य काम प्राणी के पेट और छाती को सेपरेट रखना और सांस लेने में फेफड़ों की सहायता यानी हेल्प करना होता है। नॉर्मल से ज्यादा दबाव होने के कारण यदि डायाफ्राम सिकुड़ता है तो सांस लेने वाली क्रिया डिसबैलेंस हो जाती है और हिचकी आनी शुरू हो जाती है। सेकंड क्वेश्चन, लंबे समय तक लगातार हिचकी क्यों आती है? बहुत ज्यादा और जल्दी खाना, कार्बोनेटेड ड्रिंक्स पीना या बहुत अधिक शराब पीने से डायाफ्राम को क्षति पहुंचती है। और फिर Okay, so Wicked, I posted before he plays. Why do they go? ये शुरू हो जाता है। इवन इसका संबंध दिमाग से भी है। ज्यादा नर्वस या उत्साहित होने पर दिमाग में कुछ केमिकल्स रिलीज होते हैं, जिसका परिणाम I've got the hiccups. ये होता है। और कई बार प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं होने पर ये बार बार या लॉन्ग टाइम तक होता ही रहता है। अब बात करते हैं तीसरे सवाल की, हिचकी यानी हिकअप से छुटकारा कैसे पाएं? तो इसके लिए रुख करते हैं गूगल बाबा का। तो 1 गिलास ठंडा पानी पियो ऐसा माना। तो ये पानी वाली अफवाह गूगल पे भी चल रही है। चलो मेडिकल साइंस के अकॉर्डिंग देखते हैं। ठंडा पानी धीरे धीरे पिएं या बहुत ठंडे पानी से गरारे करें। तो ये पानी वाली दिक्कत इधर भी चल रही है, लेकिन यहाँ और गूगल पर एक वर्ड यूज हुआ है ठंडा, जिसे अक्सर लोग इस्तेमाल करना भूल ही जाते हैं। क्योंकि लॉजिक है, ठंडा पानी डायाफ्राम को चपत लगाता है और वो अपना नॉर्मल मूवमेंट करने लगता है। सेकंड सॉल्यूशन, एक कंफर्टेबल जोन तक सांस को रोकना और छोड़ना 4 से 5 बार। ऐसा करने से हिचकी से रिलीफ मिल सकता है। नींबू यानी लेमन, खाओ पियो कुछ भी करो, लेकिन इसका तगड़ा संबंध है डायाफ्राम से यानी हिचकी ठीक होने से। चीनी, हाँ ये वाली चीनी निगलने से भी हिकअप से रिलीफ मिल सकता है। सिरका यानी विनेगर, टेस्ट करने जितना लेने पर भी हिकअप से रिलीफ मिल सकता है। पेपर बैग के अंदर सांस लेने और छोड़ने से हिचकी से रिलीफ मिल सकता है, पर ध्यान रखें बैग पेपर का होना चाहिए और डोंट कवर योर हेड विद बैग, यानी सर को बैग के अंदर ना डालें। ज्यादा दिक्कत बढ़ने पर डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। और मेरा पर्सनल सजेशन है विच आई ऑल्सो यूज, व्यायाम। हाँ एक्सरसाइज करो, ना डायाफ्राम में कोई दिक्कत आएगी और फिर ना हिचकी आएगी, मतलब ऐसे परेशान करने वाली। खैर, जानना चाहते हैं अमीर लोगों की 3 कॉमन क्वालिटीज के बारे में तो राइट वाली वीडियो पे क्लिक करें। और जानना चाहते हैं खुद की तुलना दूसरों से करने पर क्या होता है और ऐसा करने से बचना कितना और क्यों जरूरी है, तो लेफ्ट वाली वीडियो पे क्लिक करें। यहाँ तक वीडियो में बने रहने के लिए थैंक यू सो मच। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और घंटे को ऑल पे करके कतई बजा दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।